कि आप देख रहे हैं मेरे हाथों में एक उल्लू है। इस उल्लू का नाम है बान आउल। बान आउल ये देखेंगे तो आप इसके ऊपर में ब्राउन कलर का ये है, काफ़ी स्मूथ फेदर है इसकी। और ये इसकी पूरी बॉडी, बाकी आगे फेस से लेके नीचे की पूरी पार्ट इसकी वाइट रहती है। ये पूरे वर्ल्ड में पाया जाने वाला सबसे कॉमन उल्लू की प्रजाति है। ये लगभग हर जगह मिलती है, हर तरीके के इलाके में। और अब इनकी ब्रीडिंग की बात करेंगे तो ये सालों भर ब्रीडिंग करती है, लेकिन ये मानसून में ब्रीडिंग करना ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि इनके खाने का प्रे का उस समय संख्या काफ़ी रहता है। तो जैसे कि ये बहुत इरिटेट हो चुका है, इसे रेस्क्यू किया गया था, ये गिरा हुआ था सुबह सुबह, तो मुझे लगता है कि ये उड़ने के लायक है। तो मैं इसे अब छोड़ के उड़ाऊँगा। ये भी बेचारा बहुत परेशान है, आप देख सकते हैं काफ़ी डरा हुआ है। और किसी भी जीव को कैद में नहीं रखना चाहिए। इसे कल खाने के लिए भी मैंने दिया लेकिन खाया नहीं, काफ़ी उदास है। किसी भी जीव को कभी भी कैद में नहीं रखना चाहिए जिससे कि उसे इस तरह की तकलीफ मिले। अब ये उड़ने लायक है, मैं इसे उड़ाऊँगा, देखता हूँ ये उड़ पाता है। वहाँ बैठा है। ये जैसा कि आप देख सकते हैं उड़ के ये उस पेड़ पे जा बैठा है। शायद अब दिख नहीं रहा है। और चला आग दिख रहा है।